तो हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कैसे आप लोग इस बैटरी का टर्मिनल को जोड़ सकते हो। अगर आपका ये बैटरी का जो टर्मिनल है ये टूटा हुआ है तो आप लोग कैसे जोड़ सकते हैं, आज की इस वीडियो में ही ये बताऊँगा। तो सबसे पहले आपको ऐसा कटर ले लेना है और इस तरह से ये जो ऊपर का ये जो है इस पुलिस का हटाना है आपको, ठीक है, अच्छे से, ताकि सोल्डरिंग अच्छे से पकड़े इस पर। कुछ इस तरह से आपको चारों तरफ से साफ कर लेना है। इतना साफ करने के बाद आप लोगों को ये सोल्डरिंग आयरन हीट पर रख देना है, ठीक है। तो मैंने पहले से ऑन पर रखा हुआ था कि वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो। तो सब आपको इधर से पेस्ट लेना है थोड़ा सा, और इधर थोड़ा सा कुछ इस तरह से लगा देना है कि ताकि सोल्डरिंग वायर को अच्छे से पकड़ सके। कुछ इस तरह से कर देना है आपको। उसके बाद आपको ये ले लेना है सोल्डरिंग वायर। अब उसके बाद इसे इस तरह से कुछ करना है, इसको इस पर लगा देना है। कुछ इस तरह से हो जाए तो आपको एक वायर लेना है 1.5 का या 2.5 का, जो भी वायर आपके पास थोड़ा मोटा में हो उसको लेना है। और कुछ इस तरह से, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा सा इसे कट करके आपको इसको इधर जोड़ देना है, ठीक है। पहले इसमें लगाने से पहले आपको कुछ इसको इसमें भी सोल्डरिंग थोड़ा लगा देना है ताकि अच्छे से पकड़ सके। इसमें थोड़ा नहीं पकड़ रहा है अच्छे से क्योंकि मोटा वायर है। और ऐसे कुछ इस तरह से इधर ऊपर रख देना है आपको। इस तरह से आपको जोड़ना है।
देख सकते हो काफ़ी अच्छे से इसको सोल्डरिंग कर दिया हूँ मैंने। उसके बाद आप लोगों को अगर आपके पास ये वाला हॉट ग्लू गन हो तो आपको इधर लगा देना है, ठीक है। तो मेरे पास अभी फ़िलहाल में है, तो मैं इसको अभी लगा के आपको दिखाता हूँ किस तरह से लगाना है। देख सकते हो कितना अच्छे से इधर हुआ है। इसके ऊपर से आपको इतना चारों तरफ से आपको ये वाला गम को लगा देना है ताकि ये बाद में घिसते वक्त ये ना टूटे। तो जब ये हीट हो जाए आपका, तो आपको, मेरे पास ये अभी गम कम था तो इसीलिए मैंने इसके पीछे से थोड़ा पेन लगाया हूँ कि ये थोड़ा आगे तक चला जाए, लेकिन हम लोग का इतना में काम चल जाएगा, ठीक है। आपको ज़्यादा मतलब नहीं लगाना है, मतलब इसको इतना दूर कवर कर दे अब कि बाद में जॉइंट में टूटने की समस्या ना हो, ठीक है। जैसे मैं लगा रहा हूँ आपको भी कुछ इस तरह से लगा देना है। नहीं लगाने से भी उतना दिक्कत नहीं होगा, फिर भी लगा दोगे तो अच्छा ही रहेगा। आपको थोड़ा कुछ इस तरह से मैं पुश कर रहा हूँ ताकि थोड़ा निकल सके। हम लोग को खैर इतना में हो जाएगा, ज़्यादा लगाने की तो ज़रूरत नहीं है। कुछ इस तरह से लगा देना है और इसको थोड़ा 2-3 मिनट जितना सूखने देना है। और ये वायर का जो लेंथ है ये आपके अकॉर्डिंग रखना है। अगर आप चाहो तो इधर से कट करके इधर से तार को इस प्लास्टिक वाले हिस्से को निकाल भी सकते हो। फिलहाल में मुझे बस ज़्यादा वायर, ये बहुत लंबा वायर हो जाएगा, इसीलिए मैं इसको इधर से कट कर देता हूँ, ठीक है। और आपको कुछ इस तरह से साइड से ऐसे निकाल देना है, तो आपका इस तरह से काम चल जाएगा, देख सकते हो। और ये वायर अब नहीं निकलेगा क्योंकि बहुत अच्छे से सोल्डरिंग पकड़ लिया। अब इसमें वोल्टेज आ रहा है कि नहीं, मैं अभी आपको मल्टीमीटर से चेक करके दिखाता हूँ। तो देख सकते हो इधर मेरे पास मल्टीमीटर है। तो पहले मैं इसको 20 पर कर देता हूँ सेट। और ये बैटरी मैंने चार्ज नहीं किया है, तो इसमें वोल्टेज बहुत ही कम आएगा। देख सकते हो इसमें कितना आ रहा है वोल्टेज, मतलब हम लोग का प्रॉपर वोल्टेज आ रहा है, देख सकते हो आप लोग। मतलब वायर का कनेक्शन काफ़ी अच्छे से हुआ है। और ये सोल्डरिंग करते वक्त आप लोग को ध्यान देना है कि सोल्डरिंग से इस प्लास्टिक वाले हिस्से पर टच ना हो। जैसे मैंने अभी वायरिंग करने का टाइम में इधर टच हो गया मुझसे, तो ये थोड़ा जल गया है इधर, तो आपको ये ध्यान देना होगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर।